एक गांव में एक शरारती बंदर और उसका वफादार कुत्ता दोस्त रहते थे। दोनों हर वक्त साथ रहते, कभी पेड़ पर झूलते, कभी तालाब किनारे खेलते, कभी खेतों में दौड़ लगाते। उनकी यारी पूरे गांव में मशहूर थी। लेकिन एक दिन हुआ यूं कि गांव में मेले का आयोजन हुआ। बंदर ऊंच ऊंच छलांग लगाकर मेले में घुस गया और तरह तरह की मिठाइयां खाने लगा। कुत्ता बाहर इंतजार करता रहा, लेकिन भीड़ इतनी बढ़ गई कि दोनों एक दूसरे से बिछड़ गए। बंदर ने कुत्ते को ढूंढा, कुत्ते ने बंदर को पुकारा, मगर दोनों की मुलाकात न हो सकी। समय बीता और दोनों अपने अपने रास्तों पर निकल पड़े।